Welcome back kids Prapti Pathshala. Today I will teach you sound SH. SH से क्या sound आता है चलिए देखते हैं। SH से आता है श, S से आया श और S से आया ह, तो ये हो गया श। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग। फर्स्ट है एफ में साउंड आया फ और आर में आया र, प्र और ई में साउंड आया ए, फ्रे और एस में क्या था श, फ्रेश। एस में साउंड आया श और ओ में आया ओ, शौ। W में आया व और ER, शावर। SH में आया श और U में आया अ, T में आया ट, शट। D में आया ड, I में आया E, D और SH श, डिश। B में आया ब और I में आया ई, बी। SH में आया श, बिश। O में आया ओ, प, अप, विशप। नेक्स्ट है SH हो गया श और डबल ई से साउंड आएगा ई, शी। ई में आया प, शीप। SH हो गया श और ए में आया ए और आर में आया र, के में आया क, आर्क। शार्क। SH हो गया श और आई में आया ई, आर में आया र और टी में ट, शर्ट। SH हो गया श और ए, शेक। नेक्स्ट है एफ में आया फ, आई के साथ मिला तो क्या हो गया फी और SH श, फिश। SH में आया श और ओ में आया आ, यू में आया अ, टी में आया ट, आउट। शाउट। SH में आया श और ए में आया ए, पी में आया पे, प और ए, पे। शेप। S में आया स, M में आया म, ए में आया ए, स्मै और SH तो श है ही, तो स्मैश। C में आया ख और ए में आया ए, कै और SH श, कैश। F में आया फ और L में आया ल और ए में आया ए, फ्लै और SH श, फ्लैश। आई होप बच्चों आपको SH श का भी साउंड अच्छे से आ गया होगा। आप इसे बार बार रीडिंग करेंगे, रीडिंग आप रोज करेंगे तभी आपको इंग्लिश रीडिंग अच्छे से आएगी। तो और ये प्रैक्टिस से ही आता है, आप करिए और 100% आपको आएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।